अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि जानते हैं मैं आपका दोस्त बशीर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ जिसके अंदर मैं आपको यामाहा YB-Z रिव्यू करवाऊँगा 125 सीसी। अभी जो भाई मेरे चैनल पे नहीं है, जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, वो मुझे सब्सक्राइब कर दें, बेल के बटन पर हल्का सा पुश कर दें, जो कि तमाम माल आने वाली वीडियो आप सब भाइयों तक आ सकें। और जिस भाई को जो वीडियो अच्छी लगे वो मुझे कमेंट्स वगैरह कर सकता है और उसको कभी पूछ सकता है। अभी मैं आपको रिव्यू करवाता हूँ। ये देखें, इसका इंजन की टोटल बहुत ही कमाल बनाया हुआ है, सेल्फ स्टार्ट गाड़ी है। और ये देखें, इसकी टैंकी तकरीबन 14 लीटर की है। हाँ जी। और झाड़ू फ्रंट पे पोछी गोल जाके मीटर है और लोहे के गोल तो लाइट में है। बहुत ही प्यारा मॉडल है ये। 46 है लगा मैं वीडियो से गाना आई। ये देखें, और नंबर भी बहुत ही प्यारा लगा हुआ है, इसे 15-12 नंबर लगा है, 2020 मॉडल है। ये देखें, फ्रंट से इसका मडगार्ड जो है वो प्लास्टिक है। और इंजन भी देखें बिल्कुल नीट है। और ये सीट भी देखें बहुत ही कंफर्टेबल बनाई हुई है। जो भाई मेरी वीडियो देखते हैं, जिन्हें मेरी वीडियो अच्छी लगती है, वो मुझसे रब्ता कर सकते हैं और शुभ का पूछ के बाइक देखना चाहें वो भी देख सकते हैं। ये देखेंगे फ्रंट से हेडलाइट्स और मडगार्ड। और ये देखेंगे यामाहा मोनोग्राम। टोटल ही जेन्युइन गाड़ी है, बिल्कुल न्यू है। जो बाइक कह लेंगे 2021 मॉडल लेना चाह रहे हो वो ये ले सकते हैं। ये देखें, इसका व्हील्स और इस साइड से देखें, टैंकी बिल्कुल ओके है, बिल्कुल स्क्रैच लेस है, कोई भी स्क्रैच नहीं है। ये देखें इसकी फ्यूल। और इस साइड से ये देखें, इसका हेड बिल्कुल न्यू है। गाड़ी बहुत ही कम चली हुई है और सेल्फ स्टार्ट है और 5 गेयर है। जिस भाई को भी चाहिए हो वो मुझसे रब्ता कर सकता है और शॉप का पूछ के देख भी सकता है। बहुत ही प्यारा मॉडल बनाया है ये वाला। स्टार्टर पे ये देखें, इसका चैन कवर्स है। ये पीछे भी देखें, बिल्कुल न्यू है, कुछ किलोमीटर चली हुई है ये बाइक। बैक से इसका जो है ये देखें, इसके ये वाली